बारिश जोरों पर थी, बादल गरज रहे थे और जंगल के दरख्तों से पानी के कतरे यूं टपक रहे थे जैसे आसमान से मोती बरस रहे हों। ऐसे में एक बड़ी सी झाड़ी के नीचे बुल्लू दबकी बैठी थी। इसका नरम सफेद रोएं पानी में भीगकर चिपक गया था और वो बार बार अपने पंजे चाट कर खुद को खुश करने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक उसने एक आवाज सुनी, कां कां। बिल्लू ने चौंक कर ऊपर देखा तो एक काला कौवा, जो इतना काला था कि रात भी उसके सामने शर्मा जाए, दरख्त की एक ऊंची शाख पर बैठा पानी में भीग रहा था और उसका नाम कालू था। जंगल में सब उसे शरारती समझते थे, मगर वो दिल का बुरा नहीं था। कालू ने बुल्लू को भीगते देखा तो जोर से हंसा, हा बिल्लो रानी, बारिश का मजा ले रही हो या नहाने आई हो? बुल्लू ने गुस्से से नाक चढ़ाई, मजाक मत उड़ाओ कालू, मुझे पता है तुम हमेशा मौका ढूंढते हो मेरा मजाक बनाने का। कालू ने परों को फड़फड़ाया और बोला, अरे भाई, मजाक थोड़ी कर रहा हूँ, बस हैरान हूं कि तुम जैसी नाजुक मिजाज बिल्ली यहाँ क्यों भीग रही है। बुल्लू ने हाँ भरी, क्या करती, अचानक बारिश आ गई और मैं फंस गई। अगर आपको ये कहानी दिलचस्प लग रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको मजीद ऐसी कहानियां सुनने को मिलती रहें। इतने में एक झाड़ी के पीछे हल्की सी सरसराहट हुई। कालू फौरन चौकन्ना हो गया और उसकी काली आंखें झाड़ियों में घूरने लगें। फिर उसे वो नजर आई, लोमड़ी। लोमड़ी आहिस्ता आहिस्ता बुल्लू की तरफ बढ़ रही थी और उसकी आंखों में चमक थी, जैसे कोई शिकारी अपने शिकार को घूरता है। बुल्लू को कुछ खबर ना थी, वो अपने भीगे पंजे चाटने में मसरूफ थी। कालू ने फौरन खतरा भांप लिया और उसने जोर से परों को फड़फड़ाया और चीखा, का बलो, भाग जाओ। बुल्लू ने चौंक कर ऊपर देखा, क्या हुआ? कालू ने फिर चीखा, पीछे देखो लोमड़ी। बुल्लू ने पलटकर देखा तो लोमड़ी उस पर झपटने ही वाली थी। वो जल्दी से उछली और एक दरख्त पर चढ़ गई। लोमड़ी ने बुल्लो को पकड़ने की कोशिश की मगर नाकाम रही। कालू ने अपनी चोंच में एक छोटा सा पत्थर पकड़ा और जोर से लोमड़ी के सर पर मारा, कां कां, दूर हो जा यहाँ से। लोमड़ी ने गुस्से से कालू की तरफ देखा, मगर इतने में बुल्लो दरख्त की सबसे ऊंची शाख पर पहुंच चुकी थी। लोमड़ी ने कुछ देर गुस्से से गौर-गुराया और फिर जंगल में गायब हो गई। बुलडोज़ा रेजा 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 रेजा। तो कालू अब भी दरख्त की शाख पर बैठा मुस्कुरा रहा था। बुल्लो ने मुस्कुराकर कहा, कालू, तुमने आज मेरी जान बचाई, शुक्रिया। कालू ने आंख मारी, दोस्त हमेशा दोस्त के काम आता है। उस दिन के बाद कालू और बुल्लो की दोस्ती इतनी पक्की हो गई कि जंगल वाले भी हैरान थे। अब जहां बिल्लू जाती कालू उसके साथ होता। बारिश हो या धूप, दोनों हमेशा साथ नजर आते। एक काला कौवा और एक सफेद बिल्ली, जो दुनिया को सिखा गए कि सच्ची दोस्ती रंग नहीं देखती। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मजीद दिलचस्प कहानियां मिलती रहें।